लूज रखिए, नीचे करिए, शरीर एकदम रिलैक्स रखिए, छोड़ दीजिए। फायदा ही नहीं होगा, आराम होगा आपको। इसके बाद से जो है बाकी थेरेपी जो होती रहेगी वो कराते रहेंगे। नीचे आ रही सीधे लेंगे, एकदम रिलैक्स रहिए, लूज, लूज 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 लूज। क्या नाम बताई थी नाम आपका? आयुषी। आयुषी। एकदम आराम से रिलैक्स होकर रहो, कोई दिक्कत। इधर हाथ ला, माथा नीचे रखो, लूज, मेरे हाथ पे छोड़ दो माथा। गुड, इधर घुमाओ, इधर घुमाओ, लूज लूज, वेरी गुड। आप इस पे आइए, तो जरा शूज निकाल लीजिए और इस पे आप देखिए, यहाँ पेट के बल लेट जाइए, ऐसे पेट के पेट दोनों हाथ पीछे कर लीजिए जरा, दोनों हाथ पीछे, यहाँ रखिए, एकदम रिलैक्स होकर लेटिए। देखो इसका मसल जो है पूरा टाइट है, नेक और बैक का। इधर घुमा लीजिए आराम से, एकदम आयुषी, एकदम रिलैक्स होकर के लेते, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए तुम्हारा स्कैपुला जो है बाहर की तरफ है, लूज, थोड़ा गहरी सांस लीजिए, छोड़िए, गुड, फिर एक बार अच्छे से लूज करो, हाँ, करवट में जाते चलो, मेरी तरफ करवट करो, इसको मोड़िए, घुटना को, इसको सीधा रखना है, एकदम रिलैक्स होकर। अभी तक कोई दिक्कत हुआ? आगे भी नहीं हुआ तो हो गया, समझ। सामने देखिए, इसको मोड़िए तो देखो यही पीस रखना है, राइट, लूज, इसको छोड़ो, इधर इधर इसको मोड़िए, सामने, पाँच मिनट, सीधे हो जाओ, करो, सीधे हो जाइए। छोड़ दो, एकदम रिलैक्स रहो बाबू, इसका हिप जरा स्टेबल करो।